बोझ उठाए अपनी धुरी पर घूमती, हर समय काम में जुटी रहती। इतिहास गवाह है, इतिहास गवाह है, उसे कभी किसी ने नहीं कहा, अरे जरा रुक जा, आराम कर ले, और ना ही कभी किसी ने उसकी पीठ सहलाई। हाँ हाँ, किताबों में खूब बयां होते हैं उसके दर्द, पर अफसोस पृथ्वी किताबें नहीं पढ़ती, पर अफसोस पृथ्वी किताबें नहीं पढ़ती। अगली कविता है मिट्टी। एक दिन शहर को पता लगा कि उसके पास तो मिट्टी ही नहीं है। मिट्टी की खोज शुरू हुई। किसी ने कहा जंगल में पेड़ों ने पांव के नीचे छिपा रखी है मिट्टी। लोग पेड़ों के पास मिट्टी खोदते और कहते कमबख्तों ने ना जाने कहां कहां फैला रखे हैं पांव। पृथ्वी का घर। सबने कहा पृथ्वी का घर बचाओ, हम तभी बचेंगे अगर बचेगा उसका घर। पृथ्वी हैरान थी, पृथ्वी हैरान थी, उसने ही पता लगा कि उसके पास घर भी है, और वह ना जाने कितने युगों से बेकार अपनी धुरी पर घूमती ढूंढती रही अपना घर। पहाड़ और औरत। पहाड़ सी जिंदगी ढोती पहाड़ की औरत अपनी पीठ पर। पहाड़ की पीठ पर चलते, रुकते, बैठते, गाते और कभी कभी पहाड़ से लड़ते हुए भी। अगली कविता पहाड़ और माँ। ना जाने किसकी नजर लग गई पहाड़ को, ना जाने किसकी नजर लग गई पहाड़ को, सहमा सहमा और घबराया रहता है। माँ होती तो पुचकारती उसे और लगा देती काला टीका उसके माथे पर। कविता का शीर्षक है नदी। धुंध भरे जंगल से निकल फूलों से लदी नदी पहुंची एक बस्ती के पास। आपस में फुसफुसाया सबने, जंगल ने लगाए हैं फूल नदी के जूड़े में। थोड़ा शर्माई थोड़ा मुस्कुराई नदी, और चलती रही अपनी सरपीली गर्वीली चाल के साथ। जी हाँ, जीवन के अनुभव और सृजनात्मक अनुभव जब नदी के पांव लेकर पृथ्वी पर चढ़ने के लिए आतुर हों, तब कुलराजीपन की कविता जन्म लेती है। कविताओं में प्रकृति प्रेम, सौंदर्य और सरलता बेजोड़ है। स्वप्न, संवेदना, सरोकार जब समय के सच की महीन पड़ताल करते हैं, तब पृथ्वी किताबें